तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपनी वॉइस को कन्वर्ट कर सकते हैं अपने फेवरेट सेलिब्रिटीज की वॉइस में। एंड साथ ही इसकी मदद से आप अरिजीत सिंह के गाने को सलमान खान, शाहरुख खान की वॉइस में भी कन्वर्ट कर सकते हो। हम यहाँ पर वॉइस को कन्वर्ट करने के लिए आरवीसी मॉडल का यूज करने वाले हैं। आरवीसी मीन्स रिट्रीवल बेस्ड वॉइस कन्वर्जेशन। इसको आप एक वॉइस क्लोनिंग सॉफ्टवेयर की तरह मान सकते हो, जिसमें काफी सारे सेलिब्रिटीज की वॉइस टोन, स्पीकिंग स्टाइल की, वो किस तरीके से बात करते हैं, वो सब डेटा स्टोर होता है एक फाइल में। एंड इसकी मदद से यह मॉडल आपकी वॉइस को कन्वर्ट करता है। एंड इसको और अच्छी तरीके से समझने के लिए चलते हैं हमारे ब्राउजर स्क्रीन पर। यहाँ पर सबसे पहले आपको यह फाइल ओपन कर देनी है एंड इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब यहाँ पर आपको गूगल कोलैब वाली लिंक को ओपन कर लेना है। अगर आपने अभी तक कभी भी गूगल कोलैब का यूज नहीं करा हुआ है तो सबसे पहले यहाँ पर आपको साइन इन करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको इंस्टॉल कर लेना है। कंटिन्यू एनीवे एंड रन एनीवे एंड ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा, बट इसमें कुछ टाइम लगेगा। बट तब तक हम समझते हैं कि हम यहाँ पर गूगल कोलैब का ही क्यों यूज कर रहे हैं। तो बेसिकली गूगल कोलैब का यूज होता है पाइथन कोड को रन करने के लिए। एंड डीप लर्निंग के काफी सारे प्रोजेक्ट है वो गूगल कोलैब की मदद से ही बनाए जाते हैं, क्योंकि ऐसे प्रोजेक्ट में काफी ज्यादा जीपीयू पावर की जरूरत होती है। बट डोंट वरी, यहाँ पर आपको कोई कोड नहीं लिखना है। जो भी स्टेप्स मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ वही सिर्फ आपको ध्यान से फॉलो करते जाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यह इंस्टॉल हो गया। अब यहाँ पर आपको मॉडल को डाउनलोड कर लेना है, बट उससे पहले यहाँ पर आपको लिंक दे देने कि आप किस मॉडल को डाउनलोड करना चाहते हो। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको रन करना है एंड ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। एंड एक और इम्पोर्टेंट बात कि यहाँ पर आपको दिखा रहा है कि मॉडल सक्सेसफुल इंपोर्टेड, बट यहाँ पर देख सकते हो कि यह अभी भी रन हो रहा है, तो इसको कंप्लीट होने देना है। डाउनलोड होने के बाद हमारा आखिरी स्टेप्स बचा है, इसको भी रन कर लेना है। इससे आपको एक इंटरफेस देखने को मिलेगा जिससे आप अपनी वॉइस को कन्वर्ट कर सकते हो। एंड उसके बाद इस लिंक पर भी क्लिक कर लेना है। अगर आप किसी और मॉडल को भी डाउनलोड करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको डाउनलोड मॉडल पर क्लिक कर देना है। एंड जिसकी भी वॉइस क्लोनिंग करना चाहते हो उसकी लिंक यहाँ पर आपको पेस्ट कर देनी है एंड मॉडल का नाम दे देना है एंड सिंपली डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। एंड ये डाउनलोड हो गया। तो अब सबसे पहले आतिफ असलम के गाने को अरिजीत सिंह के वॉइस में कन्वर्ट करेंगे, तो उसके लिए यहाँ पर आपको रिफ्रेश पर क्लिक कर देना है एंड अरिजीत.pts फाइल को सिलेक्ट कर देना है एंड उसके बाद गाने की फाइल को भी अपलोड कर देना है। एंड अगर आप अपनी वॉइस को भी कन्वर्ट करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको रिकॉर्ड का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा। बट अभी यहाँ पर हम गाने को कन्वर्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपको सिंपली कन्वर्ट पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि वॉइस कन्वर्ट होकर आ गई है। ओ करम खुदाया है तुझे मुझसे दिलाया है, तुझ पे मर के ही तो मुझे जीराया है। पते सहियारा खुश रंग बहारा जो रात दीवान नजर दिस काला। एंड यहाँ पर आप वॉइस को डाउनलोड भी कर सकते हो। तो इसी तरीके से आप अरिजीत सिंह के गाने को नरेंद्र मोदी, सलमान खान, शाहरुख खान या फिर आपके कोई भी फेवरेट सेलिब्रिटीज की वॉइस में आप कन्वर्ट कर सकते हो। चिंगारिया बेचो मेरे सीधे में दफन इनको सारा देख के आवा पानी जाओ दे गमन। एंड ये सेम चीज आप अपने वॉइस के साथ भी कर सकते हो। एंड मैंने यहाँ पर आपको कुछ ही लिंक प्रोवाइड करी है, तो बट अगर आप इसको और ज़्यादा एक्सप्लोर करना चाहते हो तो आप हगिंग फेस पर जा सकते हो। एक वेबसाइट का नाम है जिसमें आपको काफ़ी सारे डेटा सेट मिल जाएंगे जो कि आप खुद से ट्राई कर सकते हो। एंड बस इतना ही वीडियो में। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।